फिल्मों में साउंड इफेक्ट कैसे बनाते हैं, आइए देखते हैं। नंबर 1, मूवी में बारिश की आवाज़ नकली होती है, इसे नमक या शक्कर को गिराकर बनाते हैं। नंबर 2, फाइट सीन की आवाज़ को असल में कच्चे मांस को मार कर बनाते हैं। नंबर 3, फिल्मों में जो थप्पड़ मारने की आवाज़ होती है वो असल में चप्पल मारने की आवाज़ होती है। नंबर 4, मूवीज़ में जो लेज़र की आवाज़ होती है उसे असल में ऐसे रिकॉर्ड करते हैं। नंबर 5, एयरक्राफ्ट की उड़ने की आवाज़ को असल में इस तरह कार्डबोर्ड और टायर से निकालते हैं। नंबर 6, मूवीज़ में जो ज़ॉम्बी की आवाज़ होती है उसे असल में टमाटर को खाकर बनाते हैं। नंबर 7, मूवीज़ में पंछियों की आवाज़ को कुछ इस तरह कपड़ों से निकालते हैं। नंबर 8, मूवीज़ में जो पटाखों की आवाज़ सुनते हैं आप, उसे असल में कार को बलून के ऊपर चलाकर निकालते हैं। नंबर 9, फिल्मों में जो हड्डी टूटने की आवाज़ होती है वो असल में सब्जी टूटने की आवाज़ होती है। नंबर 10, घोड़े की दौड़ने की आवाज़ को कुछ इस तरह नारियल से निकाला जाता है।